बाय बाय बाय। वालेकुम सलाम। हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल द रोमिंग रोड्स। तो आज हम रिव्यू करने वाले हैं LS2 का ये हेलमेट। मॉडल नेम है स्ट्रीम 2, LS2 स्ट्रीम 2। काफ़ी बढ़िया हेलमेट है, ये प्रीमियम हेलमेट है और मैंने इसको लिया है 6,800 रुपये में। तो काफ़ी महंगा हेलमेट है और बढ़िया हेलमेट। देखिए इसका पेंट क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, शाइन काफ़ी अच्छा कर रहा है, ग्राफिक्स काफ़ी अच्छे हैं इसके। और इसका जो विंडशील्ड है ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। इसको आप अगर आप प्रेस करेंगे तो ये प्रेस करके ओपन होता है। यहाँ से आप प्रेस करने के बाद ये ऐसे ओपन होता है और ये लगने के बाद यहाँ पे इसका बटन दिया हुआ है। यहाँ पे आगे वेंटिलेशन के लिए एक वेंट दिया हुआ है, सामने यहाँ पे वेंटिलेशन के लिए वेंट दिया हुआ है और पीछे यहाँ से हवा निकलने के लिए वेंट दिया हुआ है। तो कुशनिंग की बात करेंगे तो कुशनिंग भी काफ़ी बढ़िया है। ये देखिए तो अंदर की कुशनिंग है वो काफ़ी अच्छा है। ये वाला लॉक सिस्टम इसमें आता है, ये काफ़ी सेफ़ माना जाता है। ये लॉक सिस्टम काफ़ी बढ़िया है, डी रिंग लॉक सिस्टम बोलते हैं इसको। यहाँ पे चीन पैड भी दिया हुआ है तो काफ़ी बढ़िया है। तो अंदर का फोम इन्होंने काफ़ी अच्छा दिया हुआ है। तो आज हम इसको टेस्ट करेंगे कि ये हाईवे पे कैसा परफॉर्म करती है। इसको हम हाई स्पीड पे टेस्ट करेंगे कि इसमें विंड नॉइस कैसा है। देखते हैं इसको पहन के इसका फिटिंग कैसा आता है। तो लेट्स ट्राई द हेलमेट। यहाँ से बटन दबा के ये ओपन हो जाता है और ये 2 वे मैकेनिज्म है। एक यहाँ पे होता है, एक पूरा ओपन हो जाता है। ओके, तो इसका फिटिंग काफ़ी अच्छा है, काफ़ी स्नग फिट है। चीक्स के पास इसने काफ़ी अच्छे से होल्ड करके रखा है और मेरे जॉज को भी इसने काफ़ी अच्छे से होल्ड करके रखा है। तो इसका कुशन जो है यहाँ से स्टार्ट होकर पूरा जॉ के नीचे तक जाता है। तो ये काफ़ी बढ़िया है, फिटिंग काफ़ी बढ़िया, फिटिंग में कोई इशू नहीं है। मुझे कहीं से भी फील नहीं हो रहा है कि काफ़ी ज़्यादा टाइट है या फिर काफ़ी ज़्यादा लूज़ है। तो बहुत ही बढ़िया फिटिंग है इसकी। तो इसको हम अभी लगाते हैं। ये डी रिंग वाला सेटअप है तो इसको हम लगाते हैं लॉक। देखिए कैसे लगाना होता है इसको। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। बाहर का नॉइस कितना आता है और हाई स्पीड पे ये स्टेबल रहता है कि नहीं हेलमेट। सो लेट्स चेकआउट कि ये जो 6,800 रुपये हमसे लिए गए हैं वो वर्थ भी है या नहीं। एक और चीज़ आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी कि इसमें जो है फॉग वाइज़र नहीं आता है। इसमें एक बाकी सारे हेलमेट्स में आपने देखा होगा कि एक फॉग वाइज़र आता है, अंदर से लगा होता है, बट इसमें नहीं आता है। आई थिंक यार 6,800 का हेलमेट है तो इसमें देना चाहिए था, एक फॉग वाइज़र तो बनता था, बट नहीं दिया। तो मैंने पूछा भी यार इतना महंगा है तो क्यों नहीं दिया। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। आई थिंक नया मॉडल है इसलिए इसमें अभी तक नहीं आया, बट इंटरनेट पे मैंने चेक किया तो फॉग वाइज़र तो है इसका। तो मैं इंटरनेट से ले करके मैं इसमें लगा दूंगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। सो सन वाइज़र इसमें दिया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका बटन है। इसको आप ऊपर करेंगे, ये देखिए सन वाइज़र नीचे ऊपर नीचे ऊपर। तो काफ़ी बड़ा सन वाइज़र है, नीचे तक आता है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो अब हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। हेलमेट जो है काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो यार मुझे विंड नॉइस बिल्कुल फील नहीं हो रहा है एज़ कम्पेयर टू माई ओल्डर हेलमेट। तो ओल्डर हेलमेट मेरा दूसरी कंपनीज के थे तो मैंने काफ़ी हेलमेट यूज़ किए हैं इसके पहले। ऑफ रोड वाले हेलमेट भी यूज़ किए, मेरे चैनल पे वीडियो आप देख सकते हैं। तो विंड नॉइस काफ़ी कम हो गया है इसमें। मुझे बाहर का नॉइस एज़ कम्पेयर टू अदर हेलमेट्स काफ़ी कम आ रहा है। तो काफ़ी बढ़िया हेलमेट है यार ये। मतलब इसका फिटिंग जो है आपको प्यार हो जाएगा इसके फिटिंग से। इसका फिटिंग काफ़ी अच्छा है यार। ये LS2 का मॉडल है, LS2 स्ट्रीम 2 है इसका मॉडल नाम 2, और काफ़ी बढ़िया स्नग फिट है एकदम। काफ़ी अच्छे से मेरे जॉस को भी इसने होल्ड करके रखा है, मेरे सर को भी अच्छे से होल्ड करके रखा है। अंदर कुशनिंग काफ़ी अच्छा है, पैडिंग काफ़ी अच्छी दी हुई है। और यार मुझे तो यार विंड नॉइस बिल्कुल फील नहीं हो रही है। मैंने वेंट्स सारे बंद कर लिए तो ऑलमोस्ट विंड नॉइस नेग्लिजिबल हो गया है। सो टेस्ट कर लिया है हमने ये हेलमेट। मुझे इस हेलमेट में कोई दिक्कत नहीं आई। हाईवे पे चला के देखा, हाई स्पीड पे चला के देखा तो मुझे इसमें कोई दिक्कत नहीं आई। इसका एरोडायनामिक्स काफ़ी अच्छा है। इसका एयर फ्लो जब होता है इस हेलमेट में एयर फ्लो काफ़ी अच्छा होता है। अंदर कोई विंड नॉइस मुझे ज़्यादा फील नहीं हुई। विंड नॉइस इसमें बिल्कुल ना के बराबर है। और हाई स्पीड पे इसका स्टेबिलिटी भी काफ़ी अच्छा है। मैंने हाई स्पीड पे सर यहाँ वहाँ घुमा कर भी देखा तो ऐसा कुछ मुझे स्टेबिलिटी इशू तो नहीं आ रहा था इसमें, क्योंकि ये हेलमेट का एरोडायनामिक काफ़ी अच्छा है। तो यार ये मैं तो बोलूँगा कि बहुत ही अच्छा हेलमेट है। 6,800 अगर आपका बजट है, 7,000 तक अगर आपका बजट है तो मैं बोलूँगा कि ये हेलमेट आपके लिए वैल्यू फॉर मनी बन जाता है, क्योंकि इसका पेंट क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है। ग्राफिक्स इसका काफ़ी अच्छा है। ये काफ़ी बहुत सारे कलर्स में भी ये हेलमेट आता है। तो मैंने वाइट कलर परचेज़ किया, मुझे वाइट कलर अच्छा लगा तो ये बहुत अच्छी दिखती है वाइट कलर में। और LS2 का स्ट्रीम 2 मॉडल है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। इसकी कुशनिंग भी काफ़ी अच्छी है। जब मैंने इसको पहना तो इसका फिटिंग काफ़ी अच्छा था और इसका पिन लॉक सिस्टम भी काफ़ी अच्छा है।
इसका सनवाइज़र भी काफ़ी अच्छा है। डेफिनेटली ये हेलमेट सजेस्ट करूँगा। आप डेफिनेटली अगर आपका बजट 7,000 तक है तो आप इस हेलमेट को बाय कर सकते हैं। काफ़ी सॉलिड बिल्ड और रगेड बिल्ड हेलमेट है। तो मेरी तरफ से थम्स अप है इस हेलमेट को। डेफिनेटली आप इस हेलमेट को लीजिए और एन्जॉय करिए। और आपके कुछ क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं उनके आंसर करने का ट्राई करूँगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए मेरा वीडियो लाइक करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए एंड टेक केयर। बाय बाय। ऐसा आएगा ना, ऐसा स्पीड 24 बोलते हैं, स्पीड 400। हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल द रोमिंग रोड्स। तो आज हम सेट कर रहे हैं ये